अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ मोहम्मद रमज़ान फ्राम ऑलटेक पाकिस्तान। और आज हम यहाँ पे लसानी डेयरी फार्म शीशा वतनी में आए हैं और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फैसल जो कि यहाँ पे फार्म मैनेजर हैं। साथ में डॉक्टर असजिद हैं जो कि यहाँ पे कंसल्टेंट हैं और ब्रीडिंग के हवाले से यहाँ पे कंसल्टेंसी देते हैं। तो आए हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, यहाँ पे आपको कितना टाइम हो गया कंसल्टेंसी देते हुए? 4 साल हो गए हैं। तो सर ये प्रेगनेंट है जो हमने अल्ट्रासाउंड की? ठीक है, 30 डे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? डॉक्टर साहब, यहाँ पे आपको कितना अर्सा हो गया काम करते हुए? 6 माह।